रुक, मैं भी आ गई। अकेले अकेले मजा थोड़ी लेगा तू। ये देख मैंने क्या पकड़ लिया। ध्यान से, तेरे को डर नहीं लग रहा? अरे कुछ नहीं कहता, मेरा दोस्त बन गया। ये ले तू पकड़ ले। नहीं, मुझे डर लग रहा है। मेरे को डर लग रहा है। ये हैरी पॉटर का कबूतर आया मेरे पास यार, तो इसको वापस ले ले, मुझे डर लग रहा है। रुक, ले रहा हूँ भैया, कर रहे हैं अभी। देख कितना तो बढ़िया लग रहा है। ऐसे इसको प्यार कर सकते हैं हम। अच्छा लग रहा है ना? इसको पाल ले हम। नहीं यार, ये आजाद ही अच्छे लगते हैं। अभी छोटा है ना, उड़ना सीखेगा तो उड़ जाएगा। चल ठीक है, आजाद करा देता हूँ मैं इसको। मजा आ गया यहाँ आके। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।